नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम पाथफाइंडर में, जहां हम आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, एडमिशन और वैकेंसीज से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विज़िट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF अलर्ट ऐप, उसको भी प्ले स्टोर से ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर एग्ज़ाम के लिए 2023 में। उसका स्किल और टाइपिंग टेस्ट का जो स्केड्यूल है वो रिलीज़ हो चुका है। इससे जुड़ी बाकी की जो भी जानकारी है वो मैं आपको नोटिफिकेशन के थ्रू दूंगी। तो बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ जो उनके द्वारा जारी किया गया है। बाकी की अन्य जानकारी के लिए यहाँ पे अन्य अटैचमेंट्स हैं जिनको आप डाउनलोड करके देख सकते हो। जो स्किल टेस्ट नोटिस है, इसको भी आप यहाँ से डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। तो इसका जो एग्ज़ाम की डेट है वो आ चुकी है। स्टेनोग्राफर डेट सी शॉर्ट हैंड स्किल टेस्ट जो है 18 नवंबर 2023 को होगा, और सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट ये 19 नवंबर 2023 को होगा। और इसकी जो एग्ज़ाम सिटी स्लिप है वो 6 नवंबर से अवेलेबल हो जाएगी। और एडमिट कार्ड भी एग्ज़ाम से 2 से दिन पहले आ जाएगा, तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो और आप लेटेस्ट अपडेट के लिए एनटी की वेबसाइट पे विजिट करते रहें। एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है जो 18 नवंबर और 19 नवंबर 2023। इससे जुड़ी जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को गो थ्रू कर सकते हैं। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो डिस्कस बटन पर क्लिक करके हमारे कम्युनिटी प्लेटफॉर्म पे विजिट कर सकते हैं, जो है community.exampathfinder.com। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे राइट अ रिप्लाई का सेक्शन है। यहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये अलर्ट प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेटेड हैं, तो आप इजली इवेंट्स को सर्च कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बनी रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।